मुझे कविताएं पढ़ना और सुनना बहुत पसंद है। बचपन में जब भी हिंदी और संस्कृत की नई किताबें आती तो मैं सबसे पहले सारी कविताएं और श्लोक पढ़ा करती थी। रुचि इतनी थी कि स्मरण भी रहता। चहकती चिड़िया और आसमान के तारों पर दो चार लाइन लिखकर मैं भी खुद को कवित्री समझने लगी थी। बात तब की है जब मुझे पाठ्य पुस्तक की प्रेरणादायी कविताओं के सिवा कुछ और नहीं मिला था पढ़ने। जब ऋचा दी की डायरी में लिखी कुछ कविताएं पढ़ी तो लगा एक अलग ही दुनिया से रूबरू हो रही हूँ। शब्दों की बुनाहट, भावनाओं की गर्माहट, अनदेखी चाहत, अनसुनी आहट, अश्रुपूर्ण मुस्कुराहट, बहुत कुछ पढ़ने के लिए मिला। मुझे आज भी उनकी कुछ कविताएं याद हैं, कुछ ऐसी कविताएं जो उनके पास भी नहीं, जिन्हें वो भूल चुकी हैं। तो आज मैं उन कविताओं को पढ़ना चाहूँगी। तुम्हारे शब्द तुम्हें ही भेंट। आहट कोई भी हो, आहट कोई भी हो, उत्थित हुई हूँ मैं। आवाज जिस किसी ने भी दी हो, विचलित हुई हूँ मैं। अंतःस्थल में बंद ऋचाएं अंतद्वंद में विलीन हुई। लिखा जिसने भी हो, प्रमुदित हुई हूँ मैं। मैं आपको यहाँ इन कविताओं को लिखने और पढ़ने वाले की उम्र बता दूं। ऋचा 14 साल और सुमेधा 11। उस समय मैं भावनाएं कम समझती और उनकी कविताओं में सुंदर शब्दों का चुनाव ज्यादा किया करती थी। वो घर की सबसे चहेती, सारे ही सुख सुविधाओं के बीच पली बढ़ी। ना जाने इतने मार्मिक भावों को कैसे उतार लेती थी अपने शब्दों में। पहना दिया गया उसे कंगना, भर दी गई उसकी मांग, ये जाने बिना कि उसका भी है कोई अपना। शहनाई में दबकर रह गई उसकी आवाज, आ गया उसे सिसकना और तड़पना। और एक ये, बाहर था तूफान तो हम घर आए, घर में भी यही हाल है, हम किधर जाएं। जब मैं पूछती उनसे आप ऐसी कविताएं कैसे लिख लेती हैं, तो वो आसपास की किसी घटना या कोई पढ़े हुए उपन्यास का उल्लेख करती। मेरे समझ में नहीं आता कि वो इतना सब कुछ महसूस करती भी हैं या यूं ही लिख देती हैं। एक शाम ढलते हुए सूरज को देखकर मैं गा उठी, दूर कहीं जब दिन ढल जाए, सांझ की दुल्हन बदन चुराए। और ऋचा दी अपनी एक कविता सुनाई जो मुझे बहुत अच्छा लगा था, आज भी याद है। जहाँ सांझ घिर आती है, जहाँ सांझ घिर आती है, लेकर सपनों के मेले, हम उस शहर उस प्रांत में रह जाते हैं अकेले। मिट जाती है बनकर छवि सुबह और दोपहर की, बस कंपन शेष रह जाते हैं मेरे वेदना के स्वर की। सृष्टि असीम अनंत आकाश है, अंतहीन कष्ट भी, करूं भला प्रयास कौन सा, हो जाए आत्मा नष्ट भी। सुख और दुख में अंतर न जानूं, दोनों ही मन को छलते हैं। सुख और दुख में अंतर न जानूं, दोनों ही मन को छलते हैं। हम सांसों पे सांसें हम पर गिरते और संभलते हैं। जिस जीवन का पूजा पुण्य भी आंसू ही का अभिन्न अंग है, जिस जीवन के रात दिन का एक ही रूप एक ही रंग है, उस जीवन के हम स्वामी हैं और उसी के दास हमें। उसकी चंचलता के दूर हमें, उसकी जड़ता के पास हमें।